खांसी है और दवाइयों से ठीक नहीं हो रही, किसी भी ढंग से आपने बहुत इलाज करवा लिए हैं। अगर आपको और कुछ बीमारी नहीं है फेफड़ों में या किसी आपने चेक करा लिया है, खाली खांसी है, तो आप क्या कर सकते हैं, एक अमरूद कच्चा लीजिए और उसको भून लीजिए अच्छी तरह से। अगर गोबर के उपले की आंच हो तो अच्छा है, नहीं तो गैस पे घुमा घुमा के अच्छी तरह से भून लीजिए। भूनते हुए जैसे ये अपना बैंगन वगैरह भुनता है ऐसे भुन जाना चाहिए और उसको लेके थोड़ा नमक डाल के, अगर आप खाना खाने से 1 घंटा पहले खाते हैं और 1 घंटा कुछ नहीं खाते पीते और पानी वगैरह नहीं पीना है इसके अंदर, और आप देखोगे थोड़े ही दिन में 5-7 दिन में आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी ठीक होती चली जाएगी और हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। आजमाइए, आजकल मौसम है खांसी का, प्रयोग करके देखिए, आपके ये बहुत काम की चीज़ है।